नमस्कार दोस्तों, मैं निखत बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है। खांसी जुकाम होना बेहद आम बात है, लेकिन लंबे समय तक खांसी आना या अजीब सी खांसी आना सेहत के लिहाज से अच्छा नहीं है। क्या आप भी काली खांसी से परेशान हैं? अगर हाँ, तो आइए इस वीडियो में हम आपको काली खांसी से राहत पाने के तरीकों के बारे में बताएंगे। काली खांसी एक संक्रमण रोग है। खांसने के बाद इसके जीवाणु हवा में फैल जाते हैं, जिससे यह एक से दूसरे व्यक्ति में भी फैलते हैं। काली खांसी की समस्या अधिकांश बच्चों में देखी जाती है, लेकिन ये बात पूरी तरह से सच नहीं है। ये बीमारी बच्चों से लेकर किसी भी उम्र के लोगों में हो सकती है। काली खांसी को स्थानीय भाषा में कुकुर खांसी के नाम से भी जाना जाता है। इस समस्या से पीड़ित व्यक्ति हर समय खांसता रहता है। हालांकि इसे ठीक करने के लिए अस्पतालों में कई तरह के टीके भी उपलब्ध हैं, जिससे इस समस्या का निपटारा भी किया जा सकता है। तो आइए जानते हैं क्यों होती है ये काली खांसी और क्या है इसके कारण। काली खांसी क्यों आती है? काली खांसी एक तरह के जीवाणु के कारण होती है, जिसका नाम है बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस। जब कोई संक्रमित व्यक्ति आपके आसपास खांसता है, हंसता है, बात करता है या फिर छींकता है, तो ये हवा में बॉर्डीटेला पर्ट्यूसिस के जीवाणु फैल जाते हैं और हवा के रास्ते आपके फेफड़ों में जाते हैं। यह फेफड़ों को जकड़ लेते हैं और बुरी तरह से संक्रमण फैलाते हैं। इस जीवाणु का संक्रमण आपके गले और नाक दोनों को प्रभावित कर देता है। इस समस्या के शिकार खासकर बच्चे ज्यादा होते हैं। काली खांसी के लक्षण। काली खांसी के लक्षण संक्रमित व्यक्ति से 6 से 7 दिन में दिखने लगते हैं। शुरुआत में ये लक्षण हल्के होते हैं और मामूली सर्दी जुकाम की ओर संकेत देते हैं, लेकिन समय के साथ साथ लापरवाही के कारण ये और भी घातक होते चले जाते हैं। नाक बहना, हल्की खांसी आना, लाल और गीली आंखें, बलगम आना, नाक बंद होना, यही लक्षण कुछ दिन बाद और भी ज्यादा बुरे हालात पैदा कर देते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।